हेलो। हाँ, प्रणाम प्रणाम। और क्या हाल है? खराब है? क्या रे, क्या हुआ? मैच हार गया? कहाँ सा था मैच? बगोदर से था? अरे उसको तो 5-6 बार हराया था, आज कैसे हार गया? ओ, अपने गोल मार दिया वो? अरे उसे क्यों बैठा दिया रहता, उसको नहीं खेलने देने का था ना? क्यों दिया उसे खेलने के लिए?